तो मैं जो लीगल एडवाइज रह रहा हूं तो मेरी इच्छा ये है अगर मुझे लीगल एडवाइज मिलेगी तो नई सरकार बनते ही जो भी कानूनी प्रावधान करना पड़ेगा कुछ नियम बनाने पड़ेंगे तो मैं ये जो तीन हजार करोड़ रुपया है जो जो गरीब लोगों का पैसा है और जिसने इस प्रकार का पैसा रिश्वत में दिया है उन सबको मैं वापिस पैसा करना चाहता हूं तो आप पब्लिक में जरूर बताइए कि मोदी जी से मेरी फोन पर बात हुई है और उन्होंने कहा है कि बंगाल के लोग विश्वास करें कि जो तीन हजार करोड़ रुपये ईडी ने अटैच किया हुआ है वो तीन हजार करोड़ रुपया गरीबों का पैसा है बंगाल के और वो उनको वापस देने के लिए कोई न कोई रास्ता में खोजूंगा ये जरूर बताइए आप लोगों को संपूर्ण कथा ইডি কতবার ব্যবহৃত হয়েছে তার মধ্যে পঁচানব্বই শতাংশ বিরোধীদের বিরোধীদের কাছে আমরা তো নরেন্দ্র মোদীকে বলছি যে অধিকা অধিকারী ফ্যামিলি অধিকারী ব্রাদার্স এর কাছে গিয়ে ইডি রেড করুক না তা সেখান থেকে তো টাকাটা উদ্ধার হতে পারে সিবিআই এর এফআইআর নেম তো সুতরাং এখন যে কথাগুলো বলছেন সেই কথাগুলো প্রথম কথা যে কোনটা বৈধ কোনটা অবৈধ এটা ইয়ে কাছে একটা টাকা পাওয়া যাওয়া মানে সেটা অবৈধ এটা বলার রাইট প্রধানমন্ত্রী নেই বোঝা যাচ্ছে এতেই তো বোঝা যাচ্ছে পরিষ্কার ভাবে যে ইডি সিবিআই সকলকে কবজা করে দিয়েছে সবটা কবজা করে দিয়েছে এটা বোঝা যাচ্ছে